तो प्यारे बच्चों, ये देखो, यहाँ पर तो देखो ट्रैक्टर खड़े हुए हैं। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, यहाँ पर तो सभी ट्रैक्टर रेड कलर के हैं। अरे वाह, और देखो बच्चों, यहाँ पर भी देखो सभी ट्रैक्टर की ट्रॉलियाँ हैं। लेकिन देखो बच्चों, यहाँ पर तो मिट्टी का ढेर है। आज देखो बच्चों, इस फावड़े की मदद से हम ट्रैक्टर की ट्रॉली में मिट्टी को भरेंगे। और देखो, ये रेड कलर के सभी ट्रैक्टर जाएंगे यहाँ से। चलो बच्चों, पहले ये देखो, इस वाले ट्रैक्टर में भरना होगा हमको मिट्टी को फावड़े से। ये देखो, वाह, देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को भर रहे हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। देखो बच्चों, इस वाले रेड कलर के ट्रैक्टर की ट्रॉली में तो हमने मिट्टी को भर दिया। चलो, अब देखो ये वाला ट्रैक्टर जाएगा। चलो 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 चलो, जाओ जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, यहाँ से तो एक ट्रैक्टर चला गया है मिट्टी लेकर। अब देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की बारी है। देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी रेड कलर का है। और देखो, इसकी ट्रॉली भी ये देखो रेड कलर की। देखो बच्चों, कितनी सुंदर है ट्रैक्टर भी और देखो ट्रॉली भी। चलो बच्चों, इसमें भी फटाफट से मिट्टी भरेंगे। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम फावड़े से मिट्टी को भर रहे हैं। ये देखो, वाह, देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर के पीछे भी हमने मिट्टी को भर दिया। अब देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। जाओ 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 जाओ, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, यहाँ से एक और ट्रैक्टर चला गया। अब देखो बच्चों, यहाँ पर देख रहे हो, ये वाला ट्रैक्टर है। चलो बच्चों, अब इस वाले ट्रैक्टर के पीछे ये देखो, अरे वाह, इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली भी है। देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी रेड कलर का है। चलो बच्चों, अब इस वाले ट्रैक्टर के पीछे भी हम करेंगे मिट्टी की लोडिंग। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी की लोडिंग कर रहे हैं। और देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली में भी हमने मिट्टी को भर दिया है। अब देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी यहाँ से जाएगा। चलो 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 चलो, जाते रहो, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, यहाँ से एक और ट्रैक्टर अपनी ट्रॉली में मिट्टी लेकर चला गया है। अब देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर आएगा। ये देखो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर आ गया है। और देखो, इसके पीछे इस वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली भी जुड़ी हुई है। चलो बच्चों, अब इसमें भी हम फटाफट से मिट्टी लोड करेंगे। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को लोड कर रहे हैं ट्रैक्टर की ट्रॉली में। ये देखो, अरे वाह, देखो बच्चों, कितने अच्छे से ये देखो हम मिट्टी को लोड कर दिया। देखो बच्चों, इस वाले ट्रैक्टर के पीछे भी हमने मिट्टी को लोड कर दिया। और देखो, ये वाला ट्रैक्टर भी बहुत सुंदर है। चलो बच्चों, ये वाला ट्रैक्टर भी जाएगा। चलो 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 चलो, जाते रहो, बहुत बढ़िया। देखो बच्चों, इस वाले मिट्टी के ढेर से तो देखो सभी ट्रैक्टर मिट्टी लेकर चले गए हैं। तो बच्चों, आज तो देखो बहुत मज़ा आया वीडियो में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तो बाय बाय।